आप बड़े बड़े प्लेन देखकर हैरान होते हैं। CL-1201 के बारे में सुनकर तो आप और भी दंग रह जाएंगे। एक ऐसा जेट जो इतना बड़ा था कि वह अपनी मिनी एयरफोर्स को भी साथ लेकर चल सकता था। जरा कल्पना कीजिए, इसके पंखों का फैलाव 3 फुटबॉल फील्ड से भी ज्यादा था। इसमें 180 से ज्यादा जेट इंजन थे और सिर्फ एहतियात के तौर पर एक न्यूक्लियर रिएक्टर भी था। इसे एक एयरबोर्न एयरक्राफ्ट कैरियर माना गया था, जिसमें 400 से ज्यादा क्रू के लिए जगह थी, जैसे एक उड़ता हुआ शहर। CL-1201 हवा में ही फाइटर जेट्स को लॉन्च और कैच कर सकता था। साइंस फिक्शन जैसा लगता है ना? लेकिन 1960 के दशक में कोल्ड वॉर के दौरान लॉकहीड ने सच में इसके प्लान बनाए थे। अफसोस की बात यह है कि यह बहुत महंगा था, बहुत जटिल था और सच कहें तो आराम के हिसाब से थोड़ा ज्यादा ही रेडियो एक्टिव था। CL-1201 कभी उड़ नहीं पाया, लेकिन यह अभी भी एविएशन हिस्ट्री के सबसे वाइल्डेस्ट आइडियाज में से एक है।